ناظرین السلام علیکم، سٹی نیوز تلنگانہ میں آپ کا استقبال ہے۔ تو بھی جو ان کا خوف خطرے کا جو احساس ہے، میں اپنے طور پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خیر حالات تو ٹھیک نہیں ہے، وہ اتنے بھی یہ نہیں ہے کہ خامخواہ کے ہم لوگ جو ہے نا ضرور سے زیادہ خطرہ محسوس کریں، کیونکہ ہندوستان کا جو ڈیموکریسی ہے، ہندوستان کی ڈیموکریسی اور سیکورٹی پر بہت بڑا حملہ تو ہو رہا، مگر ہندوستان کا جو اکثریت ہے آج بھی اس میں جو ہے نا سیکولر مزاج کے لوگ زیادہ ہیں، صرف خالی جو لوگ متوسط طبقے کے یا ان کے آئیڈیالوجی سے متاثر ہونے والے جو لوگ ہیں وہ بھی ابسلیوٹ میجارٹی نہیں ہے ان کی، میں جہاں تک میرا تجزیہ کہتا ہے کہ جہاں تک آسام کا این آر سی کا مسئلہ ہے اس کو لیتے ہوئے بہت سے مجھ سے بھی لوگ بات کرتے ہوئے پوچھتے بھائی کیا این آر سی سارے آل انڈیا میں ہوتا کیا، بول کے کسی کے بس کا روگ نہیں، اتنا خود آسام میں کرنا، آسام اتنی بڑی ریاست بھی نہیں ہے، اس کی پاپولیشن جو ہے نا اب جو 31 جولائی تک 2.82 کروڑ لوگوں کا جو ہے نا یہ ہوا، اور اس میں 40 لاکھ جو ہے نا نام جو ہے نا اندراج نہیں ہوا، اس میں سے پھر دوبارہ انکوائری ہونے کے بعد اب جو ہے نا 36 لاکھ کے بارے میں پھر انکوائری ہو رہی، تو 36 لاکھ میں سے اور ایک 3,86,000 کا ویئر اباؤٹس معلوم نہیں ہے، ان کے اپلیکیشنس ریجیکٹ ہو کے ان کا کیا ہے، تو ابھی الیکشن کمیشن وغیرہ کی طرف سے بھی چونکہ 31 اگست لاسٹ ڈیٹ ہے، ان کے ویئر اباؤٹس کیا ہے، ان کے مشاغل کیا ہے، ان کے جو ہے نا کاروبار کیا ہے، بلکہ پورے سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کو جو ہے نا یہ لوگ خبر بھیجے ہیں، تو اور ایک دوسری بات جو ہے یہ آر ٹی آئی آنے کے بعد، آر ٹی آئی میں جو ترمیم آئی ہے، آر ٹی آئی سب لوگوں کے عام آدمی کا ہاتھ میں ہتھیار تھا، خالی 10 روپے کے اسٹیمپ پیپر میں کسی کے بارے میں کوشچن کر سکتے، پرائم منسٹر کی ڈگری کے بارے میں ابھی وہ پینڈنگ ہے، وہ جھوٹ موٹ کی ڈگری جو ہے نا کایا ڈگری کا کاپی بتاؤ میرے کو بولو، تو کیا ہوا اب کمیشنر کو کا اختیار اور ان کی تنخواہ ان کی معیار کے بارے میں جو کرنے کے ساتھ ہی اب چمچوں کو لا کے بیٹھیں گے، ہر جگہ چمچے ہونا، ان کو خود مختار لوگ جو ہے نا نہیں ہونا، اب اسی ہے ہندوستان جو فیسزم کی طرف سے جو جا رہا بالکل بول رہے ہیں، فیسزم میں یہی ہوتا ہے، تو آج اس کے بارے میں جو ہوئی بات ہے، اب خود این آر سی کے بارے میں فارن ٹریبونلس کے بارے میں ایک موہن روہنی بلکہ کوشچن بھیجا، تو اس میں سے 50 ٹریبونل میں سے صرف خالی 5 ٹریبونل کے جواب آئے، تو ہم چند دن پہلے کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا کی طرف سے فارمر چیف انفارمیشن کمیشنر کو دلی سے بلائے تھے، وہ جو ہے نا تمام اس کے کیا کیا منفیانہ یہ ہونے والے اس کے بعد روشنی ڈالتے ہوئے انہوں نے کاشن دیا تھا، اگر جو لوگوں کے ہاتھ میں ہتھیار تھا جب ڈیموکریسی کے لیے بہترین ہتھیار تھا، اس میں ترمیم لا کے یہ لوگ جو ہے نا اس کو اپنی مرضی کے موافق چمچوں کو رکھنا یہ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، جو ہندوستان کی جمہوریت کے لیے جو ہے ٹھیک نہیں ہے، بلکہ تو اینٹی ٹیرر لا جو اور جو ہے نا سب سے بڑی بات تو آرٹیکل 370 کے بارے میں، تو اس سے طبقہ کیا سمجھ رہا ہے، ارے مودی انا بہت اچھا کر دیے، بلکہ کیا کشمیر جو ہندوستان کا حصہ ہے وہاں پر کے لیے زمین خرید سکتے ہیں، وہاں کے لڑکیوں سے کیوں شادی نہیں کر سکتے، ارے پاگل لوگ تم کو جو نالج نہیں ہے، یہ جو بھی بغیر نالج کی دونوں سب ان کے پیچھے چلتے سو، یہ جاہلہ جو ہے نا جن کو نالج نہیں ہے، تو اصل دیکھیں گے تو سکم میں جا کے اب ایک انچ خرید سکتے ہیں، دارجلنگ وہاں سے ایک 25 کلومیٹر دور کے اوپر ہے، دارجلنگ والا جا کے نہیں خرید سکتا، وہاں پر ہماچل میں نہیں خرید سکتے، خود اپنے کھمبم میں جو ٹریول سے نہیں خرید سکتے، آندھرا پردیش کے ایجنسی ایریا میں نہیں خرید سکتے، ناگالینڈ میں نہیں خرید سکتے، خالی کشمیر بولے کہیں کو بولنا نہیں، تو سنتے کا ہے ہر ریاست اپنی اپنی جگہ پر، یہ تو کانسٹیٹیوٹ اسمبلی ان کو اختیار دیسو ہے، اور آج جو ہے نا
खाली प्रेसिडेंट साहब सिग्नेचर करके वो उसको समझ रहे कि रद्द कर दिए, बल्कि सुप्रीम कोर्ट में जब सुनवाई होगी तो मालूम होगा और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में सुनवाई होगी तो मालूम होगा। तो क्या सच है क्या, बिल्कुल दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। इन्हें जो कर रहे हैं वो जो है ना बिल्कुल सरीहन खिलाफ वर्जी है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। आप जो ना नहीं कर सकते, आप अगर करना है फिर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाना कश्मीर की, उसके बाद जो ना कर सकते। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली भी लेजिस्लेटिव असेंबली से बात नहीं करी, बाकी लीडरशिप किसी से बात नहीं है, बस खाली है ना सुबह को 11 बजे कानाफूसी करके धन मिल के ला के रख दिए मेजॉरिटी के नाम के ऊपर कर दिए। और हमारे से ये वो तो जगनमोहन रेड्डी रिश्वत के मामले में करोड़ों रुपये का फाइल पड़ा हुआ है, जो बोले पढ़ा पड़ते रहते। ये हमारे चीफ मिनिस्टर साहब के भी करोड़ों का है वहाँ पर, इसलिए जीवदूरी करने वाले जितने भी लोग हैं ये तमाम पूरे इनके कोयले के धंधे में हाथ काले हैं लोग के, तो इसलिए बोली कि इनको हिम्मत नहीं है। आई नो है ना फाल पिछड़ा दी वहाँ पर तो गायब क्या है वो मालूम नहीं कुछ नहीं, क्योंकि मोदी साहब का अमित शाह का हुक्म हो गया हाथ उठा दिए उसको। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं मगर उसके बावजूद भी जो है, अब देखिए परसों हमारा डेलीगेशन गया 12 पॉलिटिकल पार्टीज के, कम्युनिस्ट पार्टी सीपीएम के अपने डी राजा और सीताराम येचुरी राहुल गांधी की क्यादत में गए। अगर वो नॉर्मल लेवल के पीठ थपथपा के जो ना डोनाल्ड ट्रंप को इनको बोल रहे हैं तो क्यों भाई अपोजिशन का लोग हैं क्यों अंदर क्यों नहीं छोड़े आप, खाली एयरपोर्ट का एयरपोर्ट वापस से ना भेज देते। तुम्हारे डर है कहाँ हकीकत है सामने आती कि बल्कि तो चोरी छुपी है, काम कब तक चलता। अब कोई फोटो आया तो ये पुराना तो 2 साल पहले का फोटो तो उसे बीबीसी क्या कर रहा डेट टाइम के साथ तेरा वो देख लो ना भाई। अब हिंदुस्तान के जो चैनल्स हैं कुछ ठीक है कुछ ठीक ठाक नहीं है, मगर जो CNN और BBC के बारे में क्या बोलना चाह रहे हैं। तो ये हकीक ये पोशीदा जो चीज़ें हैं नहीं छुप सकते। आज दुनिया जो है विलेज के मानी हो गया, हर चीज़ के मामले में जो है सेकेंड्स में ना लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल रहा, ये ड्रामे ये नाटकबाजी नहीं चल सकती। खुलम खुला रखना, डिस्कस करना करना, उसके बजाय ये सिस्टम की जो हरकतें करना और लोगों को अजियतें देना, एक घर पर 3-3 पुलिस वालों को डरा करें, कब तक डरा करेंगे आप। खुद पुलिस वाले बोल रहे कि हम आके 20 दिन हो गए अपनी फैमिली से 2 मरतबा बात करें, उससे ज़्यादा बात नहीं कर सकते। लोगों के सामने बोल रहे सब चल रहा, बोल के कुछ नहीं चल रहा ना, इंटरनेट में चल रहा और ना जो है ना मोबाइल चल रहा, कुछ नहीं चल रहा। और कई जगह पे जो है ना 1-2 लैंडलाइन के ऊपर जाके ना करो बोल के भुखे पैसे मर रहे लोग, जुम्मन सितम हो रहा, तो ये बात ठीक नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट से क्या फैसला आएगा मालूम नहीं है। मैं अभी आज भी समझता हूँ हिंदुस्तान की जो सिक्योरिज्म है वो आज भी जो मजबूत है, तो खाली चूँकि जर खरीद चंद जो है ना चैनल्स जर खरीद जो पेपर्स जो है ना तुम हिलाते फिर रहे हड्डियों की तलाश होती है लोगों को, नाम देखो तो बहुत इंटरनेशनल पेपर बोल के बोलते हैं, थूम बोल के मुँह के ऊपर थूकना चाहता हूँ मैं उन लोगों के ऊपर जो है ना उनको इतने गर्स नहीं है लिखने के लिए। हाँ तो आज भी तो कल हकीकत सामने आएंगी, लोगों के सामने मालूम होगा। तो ये जो है ना ज्यादा दिनों तक चलने वाला नहीं है, और खाम खा के जो है ना खौफ व खतरे में डर महसूस की कोई जरूरत नहीं है। हिंदुस्तान में आज भी अपने को आज़ादी बोलने का बराबर अपन बोल सकते हैं। आज मौजूदा हालत में आज भी जो मीडिया की जो जिम्मेदारी थी इतला देना, आवाम को सही न्यूज़ पहुंचाना, आज उससे महरूम है लोग बिल्कुल। और आज के दौर में अब तेलंगाना में जो है आरोग्य श्री की सारी वो सहूलतों को रुका दिया गया है और इससे आवाम परेशान है, इसके बारे में आप क्या समझते हैं और इसकी जिम्मेदार किसको खड़ा करें। तेलंगाना की क्या आरोग्य श्री जो वाइस चांसलर ने शुरू किया है, आज आवाम जो है परेशान है उसके लिए। वादे तो बहुत बड़े बड़े हुए थे KCR की जानिब से, लेकिन कोई भी अमल नहीं। KCR साहब जो है आए दिन इसकी बात अनाउंस कर रहे, पीछे बगर पलट के देखेंगे खजाना कितना है बोल के, खजाना खाली है मगर अनाउंस करते जा रहे हो। तो अब हॉस्पिटल वाले भी अगर तुम बिल पे नहीं करेंगे तो बड़े बड़े ऑपरेशन फ्री में कर दो, खाली आरोग्य श्री वो तो कहाँ है आरोग्य, सब लोग रोक दिए, लाखों लोग इसके लिए बहुत परेशान है। अब आज देखे तो क्या गवर्नमेंट हॉस्पिटल में वो हैसियत नहीं है कि वहाँ पर जो है बड़े बड़े ऑपरेशन कर सकें, पहले से
गरीब गुरबा बहुत जा रहे थे, अब जो है ना डबल ट्रिपल हो गया वहाँ पर रश जो है, पूरा ला के कालेश्वर प्रोजेक्ट में डाल रहे हूँ। कालेश्वर प्रोजेक्ट को वो सेंट्रल गवर्नमेंट जिसकी हर हमेशा तारीफ करते रहते हाथ उठाते रहते, तो उन्होंने जो है ना कुछ भी इनके लिए नेशनल प्रोजेक्ट तस्लीम करो तो नहीं गए, इनको खाली अपने स्टेट से डालना पड़ रहा है इनको। तो ये इसकी वजह से आज जो है ना माशी बहरान में ना हमारा स्टेट मुबतला है। और उनके दोस्त कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन एक जुबान से एक संतोष नहीं कर रहा उनके बोलने के लिए, सिर्फ खाली तायद के बाद करते रहते। आज जो है ना जाके उन्हें वहाँ हाथ उठाया 370 आर्टिकल के बारे में नहीं बोले, और कौन सी चीज़ों के बारे में वो टेरर UAP के बारे में करें कुछ नहीं बोले, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट कुछ नहीं बोले। और आज स्टेटमेंट क्या दे रहे KTR साहब को फिर दोबारा इसमें कौन से कैबिना में लोग को बोल रहे हैं, अरे हुजूर कैबिना में नहीं रहा तो क्यों नहीं, जो चलाना है चला लेना, सबको मालूम है इन्हें नंबर टू है बोल के, कैबिना में थी तो क्या और क्या ना ये होगा, क्या कोई बात ही नहीं है, क्या बोलते अखबार में आना है, मैं भी जो ना KTR की तारीफ करा बोल के मैं ये कहूँगा जो सही हकीकी जो हम अगर दुख दर्द महसूस करते हैं जिस कौम मिलत के नाम पे वोट लेते हैं, जरा वक्त का तकाजा ये है कि इन चीज़ों के बारे में बोलो, जिस चीफ मिनिस्टर के दूसरों को इंटरव्यू नहीं मिलता आपको फौरन इंटरव्यू मिल जाता, बहुत खास दोस्त है, जबकि तेलंगाना के खिलाफ काम कर रहे सो आदमी है मगर इन लोग खास दोस्त हैं इनके, जाके बोलो कि भाई कहीं को तुम जो है ना हाथ कहीं को उठाए इस मामले में 370 आर्टिकल के बारे में मालूम नहीं किया, बल्कि बोलिए उनको, वो बोलने का तो कुछ नहीं है कि KTR को कैबिनेट में दाखिल करो, अब वो बात बोल रहे हो। अब हमें एक और एक सी बेचैनी सी पाई है, सब यहाँ पे सवाल है कि 17 सितंबर को जो मैंने नजात निज़ाम से ये बहुत बड़ा प्रोग्राम होने वाला है BJP की जानब से, लोगों में खौफ एक दहशत है हैदराबाद में कि आने वाले वक्त कैसा आएगा, सितंबर को जी देखो भाई आप क्या बोलना चाह रहे हो, क्या बोलना चाह रहे हो, अब ये BJP का उस वक्त पार्टी बनी नहीं थी, RSS का कोई रोल ही नहीं था, तो उस वक्त कौन सी असला अपन लड़ाई लड़े हुए तो अपन लड़े, तो इन्हों जो है ना मैं बोला था मजाक में कोई एक खूबसूरत लड़की है तो मेरी बीवी है बिल्कुल बोलते हैं BJP वालों की आदत है, तो कहीं पर भी जबरदस्त है ना मिलिट्री डिस्ट्रिक्ट हुआ तो हम करे बोल गए, तुम थे किधर, तुम तो अंग्रेजों की गुलामी कर लेते हुए चापूसी कर लेते मेरे से, तुम कुछ से कोई वास्ता ही नहीं है, तुम पैदा ही नहीं होते उस वक्त जो हमें नजात करते करते हिंदुस्तान को तुम्हारे से नजात मिली तो अच्छा रहता बोल के हम सुने तेलंगाना में